मुस्कुराइए क्योंकि मुस्कुराहट के पीछे नहीं लिखते, ये तो खुशी की पहचान है। मुस्कुराइए क्योंकि आपकी मुस्कुराहट कई लोगों के चेहरों पर मुस्कान लाएगी। मुस्कुराइए क्योंकि ये जीवन आपको दोबारा नहीं मिलेगा। एक छोटी सी प्यारी कहानी है। एक कवि एक बाग से गुजर रहे थे। बाग में हजारों फूल खिले थे। सारे फूल मुस्कुराते नजर आ रहे थे। उस बाग का नज़ारा स्वर्ग के समान था। कवि महोदय एक फूल के पास गए और बोले, मित्र, तुम कुछ ही दिनों में मुरझा जाओगे। तुम कुछ ही दिनों में इस मिट्टी में मिल जाओगे। तुम फिर भी मुस्कुराते रहते हो, इतनी ताजगी से खिले रहते हो, क्यों? फूल कुछ भी नहीं बोला। इतने में एक तितली कहीं से उड़ती हुई आई और फूल पर बैठ गई। काफ़ी देर तक तितली ने फूल की ताजगी का आनंद उठाया और फिर उड़ चली। अब कुछ देर बाद एक भंवरा आया और फूल के चारों ओर घूमते हुए मधुर संगीत सुनाया। फिर फूल पर बैठकर खुशबू बटोरी और फिर से उड़ चला। एक मधुमक्खी झूमती हुई आई और फूल पर आकर बैठ गई। ताज़ा और सुगंधित पराग पाकर मधुमक्खी बहुत खुश हुई और शहद का निर्माण करने उड़ चली। एक छोटा बच्चा बाग में अपनी माँ के साथ खेलने आया। खिलते हुए फूल को देखकर उसका मन बहुत प्रसन्न हुआ। उसने अपने कोमल हाथों से फूल को स्पर्श किया और खुश होता हुआ फिर से खेल में लग गया। अब फूल ने कवि से कहा, देखा, पल भर के लिए ही सही, लेकिन मेरे जीवन ने ऐसे ही ना जाने कितने लोगों को खुशियाँ दी है। इस छोटे से जीवन में ही मैंने बहुत सारे चेहरों पर मुस्कान बिखरी है। मुझे पता है कि कल मुझे इस मिट्टी में मिल जाना है, लेकिन इस मिट्टी ने ही मुझे ये ताजगी और सुगंध दी है, तो फिर इस मिट्टी से मुझे कोई शिकायत नहीं है। मैं मुस्कुराता हूँ क्योंकि मैं मुस्कुराना जानता हूँ। मैं खिलता हूँ क्योंकि मैं खिलना जानता हूँ। मुझे अपने मुरझाने का गम नहीं है। मेरे बाद कल फिर इस मिट्टी में नया फूल खिलेगा। फिर से ये बाग सुगंधित हो जाएगा। ना ये ताजगी रुकेगी और ना ही ये मुस्कुराहट। यही तो जीवन है। कभी सड़क पर चलते हुए अनजान आदमी को देखकर मुस्कुराइए। देखिए, उसके चेहरे पर भी मुस्कान आ जाएगी।